Regulation 154 main mechanical ventilator, its drive and fittings। ठीक है, क्या बोल रहा है रेगुलेशन, क्या बोल रहा है? मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर, जो सरफेस पे हमारा फैन लगा रहता है, पंखा रहता है, उसी को बोलते हैं मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। सरफेस में माइन के अंडरग्राउंड माइंस के सरफेस पर जो एक फैन लगा रहता है उसी को बोलते हैं मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर। तो इसका एक इंस्टॉलेशन बताना है। दूसरा क्या बताना है इस इंस्टॉलेशन में? ड्राइव किस चीज से चलाया जाएगा। पंखा अपने आप नहीं चलेगा। हम घरों में पंखा चलाते हैं, कूलर चलाते हैं, एसी चलाते हैं, तो उसके लिए क्या चाहिए? पावर चाहिए। ठीक है, चाहे वो बिजली का आप इलेक्ट्रिसिटी से यूज कीजिए, चाहे जनरेटर से यूज कीजिए, चाहे स्टीम यूज कीजिए, आपको पावर चाहिए। तो वही ड्राइव किससे होगा, किससे चलेगा, और चलेगा तो कैसे चलेगा, और उस मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर में क्या क्या फिटिंग होता है। यदि कभी आप लोग पंखा घर गए होंगे, फैन हाउस गए होंगे, तो फिटिंग देखे होंगे। वाटर गेज लगा रहता है। वाटर गेज क्या करता है? कंटिन्यूसली प्रेशर रिकॉर्ड करते रहता है। देखा है जी? इसे एक बार फैन हाउस जाके देखिएगा। ठीक है, देखिएगा आप जब जो फैन ड्रिफ्ट होता है उसके नीचे आइएगा तो इनटेक और रिटर्न के बीच में 3 डोर लगे रहते हैं। ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? एयरलॉक बोलते हैं। देखिएगा, हम नीचे में यहां दिखाए हैं प्रोविजन ऑफ एयरलॉक। ये देखिए नीचे लिखा है फिटिंग में प्रोविजन ऑफ एयरलॉक, ताकि इनटेक और रिटर्न के बीच में एयर का रिसर्कुलेशन ना हो जाए, लीकेजेस ना हो जाए। देखिए, कभी अंडरग्राउंड में जाइए, देखिए एक बार फैन ड्रिफ्ट से नीचे जब आप नीचे आइएगा, जब रिटर्न से आप निकलिएगा तो उसका फैन ड्रिफ्ट में जाइएगा। तो फैन ड्रिफ्ट में जाने के पहले देखिएगा जो आपका इंटेक साइड रहेगा और आपका एग्जॉस्ट फैन है तो वो तो रिटर्न में बैठा हुआ है आपका सरफेस ऊपर, तो उनके बीच में देखिएगा 3 डोर रहते हैं। वही 3 डोर को एयरलॉक बोलते हैं। वाटर गेज देख लिया, तो वो वाटर गेज क्या हुआ? प्रेशर रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट हो गया। ठीक है, न्यू कैनेडा में 1994 में एक फायर का एक्सीडेंट हुआ था। तो वहां पे कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का एक रिकमेंडेशन था कि यदि रिवर्सल ऑफ एयर करंट यदि कर दिया होता तो वहां जो जाने गई है, जो आदमी हमारे एम्प्लॉइज डेथ कर गए, उससे बचा जा सकता था। तो रिवर्सल ऑफ एयर करंट को हम अलग से लेंगे, एक बार बताएंगे। तो मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर में ये प्रोविजन दे दिया है कि जरूरत पड़ने पर उसको एयर करंट को रिवर्स किया जा सके। इसके लिए रिवर्सिंग स्विच मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर में रहता है। तो ये फिटिंग्स हो गया। ठीक है, देखिए फिटिंग्स में 3 चीज बताना, एमएमवी, इट्स ड्राइव एंड फिटिंग। देखिए फिटिंग्स में क्या क्या बोला? प्रोविजन ऑफ एयरलॉक, एमएमवी shall be so designed, installed and maintained that the current of air can be reversed। इसको इस टाइप से डिजाइन करना होगा, इंस्टॉल करना होगा, मेंटेन करना होगा कि यदि हमको जब जरूरत पड़ जाए तो रिवर्सल ऑफ एयर करंट किया जा सके। एक प्रेशर रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट वाटर गेज shall be provided and maintained with एमएमवी, मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर के साथ एक कंटिन्यूसली प्रेशर को रिकॉर्ड करने के लिए इंस्ट्रूमेंट लगाएंगे, उसको वाटर गेज बोलते हैं। तो ऐसा सिंपल में एक लाइन में लिखना है, लंबा चौड़ा नहीं लिखना, तो याद नहीं रहेगा, भूल जाइएगा। ठीक, उसके बाद आप देखेंगे इसका इंस्टॉलेशन। सबसे पहले एमएमवी है ना, तो एमएमवी कैसे होना चाहिए? मान लो हम घर में एसी लगाते हैं तो कैसा लगाते हैं? हम पूछते हैं पहले कितना टन का, 1.5 टन, 2 टन, 1 टन, पूछते हैं हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, कि वो एडिकेट कुल कर पाएगा कि नहीं हमारे रूम को। हम देखते हैं तो हमारा जो मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर हम लगा रहे हैं, उतना बड़ा माइन चला रहे हैं, तो उस माइन में वो एडिकेट वेंटिलेशन कर सकता है कि नहीं कर सकता, पहले इसको देखेंगे। ये तो फैन वाले चैप्टर में देखेंगे। मतलब यहाँ तो रेगुलेशन बता दिए, क्या बताएगा कि मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर शैल बी केपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग एडिकेट वेंटिलेशन। देखिए यही लिखा होगा, मेन मैकेनिकल वेंटिलेटर शैल बी केपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग एडिकेट वेंटिलेशन इन अ माइन। ठीक है, ये टाइप करें चीज, सिंपल सा बात है, सिंपल भाषा में लिखेगा। ठीक है, वो रेगुलेशन के भाषा में लिखेगा तो नहीं लिख पाएगा। अब ये कहां पे रहता है? अभी हम स्टार्टिंग बोले माइन के सरफेस पे रहता है। तो सरफेस पे कहां रहेगा? आपका जो भी ओपनिंग होगा, ओपनिंग क्या होगा आपका? साफ या इंक्लाइन ओपनिंग होगा,
उस शाफ्ट या इंक्लाइन से 10 मीटर दूर रखते हैं। हम एमसीक्यू भेजे थे तो उसमें भी एक इसका जिक्र किया था, इसलिए रखते हैं 10 मीटर दूर, सो दैट रिसर्कुलेशन ऑफ एयर कैन बी प्रिवेंटेड। ठीक, तो ये इसका इंस्टॉलेशन हो गया, यही नहीं लिखा है, कुछ और लिखा है। एमएमवी शैल बी इंस्टॉल्ड ऑन द सरफेस एट अ डिस्टेंस ऑफ नॉट लेस देन 10 मीटर फ्रॉम द सॉफ्ट और इंक्लाइन। अब ड्राइव किससे चलाएंगे? हम किससे चलाते हैं? बिजली से चलाएंगे या स्टीम से चलाएंगे। बड़ा चीज है, जनरेटर से नहीं चल पाएगा, ये बहुत बड़का फैन हुआ रहता है ये। ठीक है, तो यदि इसको इलेक्ट्रिसिटी से चलाते हैं तो क्या करना होगा? आपका जो सब स्टेशन होगा उसको यहाँ क्या लिख रहा है? मेन डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट, मतलब सब स्टेशन, वहां से एक अलग सर्किट से इसको पावर सप्लाई कर देंगे। ठीक, और आपको बिजली चलेगी तो क्या करेंगे? पंखा नहीं चलाएंगे। इसीलिए रेगुलेशन में प्रोविजन दिया है कि 2 डिफरेंट सोर्सेस ऑफ पावर शैल बी प्रोवाइडेड। तो अलग अलग टाइप के, एक मान लो इलेक्ट्रिसिटी हो गया तो एक स्टीम हो गया, मतलब किसी ना किसी टाइम पे कोई ना कोई हमारा ड्राइव सिस्टम ओके रहे, ताकि बेड सिचुएशन माइंड में ना क्रिएट हो सके। तो यही ना है जी, कुछ अलग अलग जो हम बोले हैं, कितना इजी है, थोड़ा पास से इसको दिखाइए जरा। देखिए इंस्टॉलेशन में क्या बोला है? एमएमवी शैल बी कैपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग एडेक्वेट क्वांटिटीज इन एमाइन। एमएमवी शैल बी इंस्टॉल्ड ऑन द सरफेस एट अ डिस्टेंस नॉट लेस देन 10 मीटर फ्रॉम द सॉफ्टवेयर इंक्लाइन। ड्राइव में दिया है, इफ इलेक्ट्रिसिटी इज यूज्ड टू ड्राइव एमएमवी, पावर शैल बी सप्लाइड टू मोटर ऑफ एमएमवी थ्रू ए सेपरेट सर्किट फ्रॉम द मेन डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट ऑफ द माइन। यदि इतना लंबा चौड़ा नहीं लिखना है तो आप उसकी जगह में सब स्टेशन का फ्रॉम द सब स्टेशन लिख सकते हैं। ठीक है, 2 डिफरेंट सोर्सेस ऑफ पावर शैल बी प्रोवाइडेड। ठीक है, ये भी गैजेट एंड कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का एक रिकमेंडेशन में बहुत इंपॉर्टेंट चीज था। ठीक है, वो दूसरे चीज के लिए आया था, लेकिन उस गैजेट एंड कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में बताया कि माइंड में डिफरेंट सोर्सेस के 2 पावर को आपको रखना है। और ये वाला हम पहले ही बड़े प्यार से बता दिए, प्रेशर रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट के बारे में, एयर रिवर्सल के बारे में और प्रोविजन ऑफ एयरलैक के बारे में। इतना ही तो है जो लेजिस्लेशन का पेपर को दे रहे हैं वो लोग, इसको बढ़िया से एक बार सुन लीजिएगा, 2-4 बार तो अपने आप याद हो जाएगा। ठीक, थैंक यू।